तो आज हम बनाते हैं ओरियो बिस्किट केक। इसके लिए हम ओरियो बिस्किट लिए हैं और इसे हम पॉकेट से बाहर निकाल लेते हैं इस तरह से, देखिए। और इसे हम मिक्सर जार में तोड़कर डाल लेते हैं और सभी बिस्किट को हम ग्राइंड कर लेंगे। सभी बिस्किट को हम मिक्सी के जार में डाल लिए हैं। अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए, हम सारे बिस्किट को ग्राइंड कर लिए। अब हम इसे एक बर्तन में डालेंगे। ये देखिए, एक बाउल में उछल लिए हैं और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसका हम अच्छी तरह से बैटर बनाएंगे। गाढ़ा घोल बनाना है इसका। देखिए, थोड़ा थोड़ा करके दूध को ऐड करेंगे हम। इस तरह से हम घोल लेते हैं और इसमें दूध डाल के हम इसको घोल बना दिए हैं। अब इसे हम 10 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। तो यहाँ 10 मिनट हो गया है और देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच घी, इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और इसे हम अच्छी तरह से एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे। ये देखिए, बैटर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक कटोरी लेंगे। आप कुछ भी ले सकते हैं, बॉल या कुछ भी। अब इसमें हम तेल या घी लगा लेंगे चारों तरफ। तो अब हम इसमें एक पेपर डालेंगे। हम नॉर्मल पेपर ही डाल रहे हैं। अब आपके पास बटर पेपर है वो भी डाल सकते हैं और इसे डाल के भी हम ऊपर से भी घी या तेल लगा देंगे। अब हम बैटर को इसमें डालेंगे इस तरह से। ये देखिए, सभी बैटर को हम इसमें डाल लिए हैं। अब इसे हम टैप टैप थोड़ा सा कर लेंगे ताकि ये बराबर हो जाए। अब हम लेंगे एक कढ़ाई को हम चूल्हे पर रख देते हैं और इसमें हम एक स्टैंड डालेंगे इस तरह का। आप चाहे तो इसे कुकर में भी बना सकते हैं। गैस को ऑन कर देंगे और हम इसे इसमें रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम 40 से 45 मिनट तक इसे पकने देंगे। उधर हमारा केक बन रहा है और इधर हम डेयरी मिल्क को मेल्ट करके क्रीम बना लेते हैं। उसके लिए हम पहले पानी को गर्म कर लेंगे। देखिए, पानी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डेयरी मिल्क को डाल देंगे और 10 मिनट तक इसको हम उलट पलट कर पिघला लेंगे इसमें। और इसे फ्रिज में से डायरेक्ट निकाल कर नहीं डालिएगा, रूम टेम्परेचर से ही निकाल के इसमें रखा जाएगा। ये देखिए, 10 मिनट हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं, एक प्लेट में निकाल लेते हैं पहले। देखिए, थोड़ा सा इसे ठंडा करेंगे ताकि पकड़ने में हाथ न जले। ये देखिए, छूने से पता चल रहा है ये पिघल गया है पूरा। अब इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। इसे हम थोड़ा सा कट करेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। हाँ, 40 मिनट हो चुका है। अब हम अपना केक को चलते हैं देखने। तो ये देखिए, इस तरह का बना है।
एकदम फूल गया है। ये देखिए हाथ में नहीं लग रहा है। अभी हम इसे चेक करेंगे एक तिनका से। तो ये तिनका लिए हैं, ऐसे हम इस तरह से चेक करेंगे। ये देखिए ये बिल्कुल क्लियर है। केक हमारा तैयार है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने पर ही इसे निकालेंगे, नहीं तो फिर टूट जाएगा। तो इसे हम बाहर निकाल के ठंडा कर लेते हैं। तो ये देखिए हम सभी चॉकलेट के कटोरी में निकाल लिए हैं। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा थिक है, तो इसमें हम गर्म दूध डाल के इसे हम पतला करेंगे। तो ये देखिए दूध डाल के हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा चॉकलेट क्रीम तैयार है। इसे हम अब केक पर लगाने के लिए बिल्कुल रेडी है। केक हमारा यहाँ ठंडा हो चुका है। अब हम इसे चाकू के मदद से हल्का हल्का चारों तरफ से इस तरह से कर लेंगे। और हम अब एक प्लेट लेंगे, इसमें हम पलट लेते हैं। ये देखिए हम पलट लिए हैं। ये कितना अच्छा हमारा केक बना है, और पेपर भी बर्तन में ही रह गया, इतना अच्छा से निकल गया है। और हम अब इसमें क्रीम लगाएंगे ऊपर से, जो चॉकलेट से बनाए थे हम। इस तरह से लगा देंगे क्रीम। देखिए कितना अच्छा यम्मी दिख रहा है। तो ये देखिए पूरी तरह से हम चारों तरफ से क्रीम को लगा दिए हैं केक के ऊपर। अब हम इसे सजाएंगे वाइट चॉकलेट से। तो वाइट चॉकलेट के हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं, और हम इसे अच्छी तरह से एक एक करके सजा लेंगे। और देखिए हम वाइट चॉकलेट डालिए, और ऊपर से हम एक 5 स्टार डाल लेते हैं। इसे देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ 5 स्टार रख दिए। देखिए थोड़ा सा वाइट चॉकलेट बच गया था, तो इसे हम ऊपर से डाल दिए हैं। तो ये देखिए केक को हम यहाँ पर अच्छी तरह से डेकोरेट कर लिए हैं। आप अपने अनुसार केक को अच्छी तरह से सजा सकते हैं। और इसमें हम कुछ अनार के दाने भी डाल दिए हैं, जिसे देखने में सुंदर लगेगा। तो यहाँ हम केक को कट कर लिए हैं। अब ये देखिए कितना स्पंजी बना है, कितना सॉफ्ट बना है।